प्रदेश के फिरोजाबाद में आज सुबह एक युवक रेलवे ओवर ब्रिज पर चढ़ गया। बाद में मौका देख ब्रिज से नीचे लटक गया और OHE के तारों को छूने का प्रयास किया। घटना को देखते हुए तत्काल रेल प्रशासन मौके पर पहुंचा और काफी देर के प्रयास के बाद युवक को पुल से नीचे उतारा जा सका। बताया जाता है कि युवक मानसिक रोग से पीड़ित है। फिलहाल युवक को उतारकर जिला अस्पताल भेजा है। मामला फिरोजाबाद रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म के ब्रिज का है, जहां एक युवक लटक गया। मानसिक रोगी बताया जा रहा है। युवक काफी समय तक प्लेटफॉर्म नंबर 1 और 2 के बीच में ओवर ब्रिज पकड़कर लटका रहा। GRP RPF के जवान उसे समझाकर उतारने में लगे रहे। लगभग 2 घंटे बाद उसे उतारा जा सका। युवक सरदार था, जिसके चलते एक सरदार की मदद से ही उसे उतारा जा सका। युवक की पुल पर चढ़ने के दौरान कोई मांग नहीं थी। फिलहाल उसे जिला अस्पताल भेजा गया है। ये लोग गिरना चाहते हैं, अगर मैं गिरा ना तो इन्हें खुद मार देना मेरे को। मार देंगे। ये खुद मार देंगे मेरे को, क्या पता क्या दुश्मनी मेरे से पीछे पीछे लगे है।